गाइस, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप लोग? आज मेरा बहुत बड़ा नुकसान हो गया। तो लैपटॉप में क्या खराबी हो गई आपको मैं दिखाता हूँ। डेल इसमें ये आ गया है सामने डिस्प्ले में, कुछ दिख ही नहीं रहा, ब्लर ब्लर सा दिख रहा है। देखता हूँ क्या होता है आगे। लाइट बंद हो रही है, खुल रही है, ये सीन है भाई। ये देखो बॉर्डर सा आ गया है, छो ही नहीं रहा। देखता हूँ क्या होता है या ठीक कराता हूँ। ये सामने खड़े हैं भाई साहब, ये जा रहे हैं लैपटॉप बनवाने। आगे रोड टूटा पड़ा है, देखो कैसे निकालते हैं गाड़ी को, पूरा टूटा पड़ा है लास्ट तक। हेलो गाइस, तो मैं अब लैपटॉप बनवाने निकल पड़ा हूँ। तो कुछ बताइए महाराज, लैपटॉप के बारे में। कहाँ जा रहे हैं बनवाने? हम शिवा टावर की तरफ जा रहे हैं। लैपटॉप की स्क्रीन डैमेज हो गई है, उसको हम सही करवाने जा रहे हैं शिवा टावर। अच्छा बस। तो भाई शिवा टावर की तरफ पढ़ रहे हैं। हमारे आगे हमारी थार चल रही है। तो गाइस, बड़ा जाम मिलने के बाद मैं फाइनली गाजियाबाद शिवा टावर के आसपास पहुंच गया हूं। बस 2 से 4 मिनट में मैं शिवा टावर पहुंचने वाला हूं। फिर दिखाते हैं आपको शिवा टावर क्या माहौल क्या है, कितना टाइम लगता है लैपटॉप बनने में। पूरी शूटिंग करता रहा। फाइनली हम पहुंच गए हैं शिवा टावर। भाई ये देखो शिवा टावर की बिल्डिंग। भैया बता दो। फाइनली हम दुकान के अंदर आ चुके हैं। ये दुकान देखो है कुछ इस तरह से है। इसके अंदर सारे लैपटॉप रिपेयर करने के लिए रखे हुए हैं। दुकान का नाम है केजीएन कंप्यूटर सॉल्यूशन। यहाँ पे मैं अपना लैपटॉप ठीक करा रहा हूँ। और यहाँ पे देखो ये मेरा लैपटॉप है, इसमें डिस्प्ले की प्रॉब्लम आ गई। अब इसके डिस्प्ले चेंज होगा, देखता हूँ कितना टाइम लगता है। ये देखो साइड के नज़ारे कुछ इस टाइप के हैं। बहुत सारे दुकानें हैं यहाँ पे लैपटॉप रिपेयर करने की। हार्ड डिस्क है ना, SSD हार्ड डिस्क है ना। क्या हो गया? दोनों अपने आगे लग रही है। एक उधर लगवा देता तो बिगड़ जाता। एक वहाँ भी लगवा दूंगे, सही से दिखेगा। है वहाँ भी लगवा दूँ। फाइनली हमारा लैपटॉप बन गया है और हम लोग निकल रहे हैं यहाँ से। कहाँ के लिए चल रहे हैं? मुरारी के लिए, नोएडा के लिए अब निकल रहे हैं यहाँ से, नोएडा 63 के लिए। लैपटॉप में कई सारी प्रॉब्लम थी। गाजियाबाद में शाम को आना बेकार रहता साला, इतना जाम, इतना पूरा पैक है। घंटा घर वाली एरिया है ये, पूरा पैक। यहाँ आने से पहले 20 बार सोचना पड़ता है। बेटर रहता है कि बाइक से चले जाओ तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। कार से तो बिल्कुल भी मत आओ यार, बेकार।